So welcome to the brand new episode. এই এপিসোডটা পুরনো এপিসোড অ্যাকচুয়ালি। সো পুরনো এপিসোডের মধ্যে এটা সেকেন্ড এপিসোড, যেটা হচ্ছে আপনার গ্যাংটক থেকে স্টার্ট করলাম। ফার্স্ট এপিসোড আপনার ইউটিউবের মধ্যে ভিডিওতে আছে, আপনি গিয়ে দেখতে পারেন। কারণ তখন আপনার শীতে জোড়া তখন একটু ল্যান্ডস্লাইড হয়ে গেছিলো, দেন আমি ভিডিও করিনি। তো এখন তো টিস্টার খুব খারাপ অবস্থা আছে, তো এটাও আপডেট আমি আপনাকে নেক্সট ভিডিওর মধ্যে দিতে থাকবো, ততক্ষণ আপনারা দেখতে থাকেন। সো হ্যালো, গুড মর্নিং एभ्रिवान, वेलकम टु ब्रान्ड न्यू एपिसोड। गुड मर्निङ फ्रम ग्याङ्टक। अन्त आज चाहिँ हामी छङ्गुको लागि है त अन्त यहाँ चाहिँ ऊ कान्छा छोरा चाहिँ ऊ के हेर्दैछ, कहाँ जानु लागि है, तर छोडेर जान्छ अब। सो हामी अब रेडी हुन्छु মানে আমরা এখন রেডি হব। অ্যান্ড রেডি হয়ে আমরা এখন আপনাকে একটু পরে আপনার ভিডিওর মধ্যে আসছি যে আপনার আজকে কোথায় যাব আমরা, ঠিক আছে? চলো। গুড মর্নিং ফ্রম গ্যাংটক। অ্যান্ড আমরা গ্যাংটক থেকে স্টার্ট করে দিয়েছি। অ্যান্ড গ্যাংটক থেকে স্টার্ট কি, এই তো গ্যাংটকে আমরা রেডি। সো এই যে আমাদের ভেহিকল, এই ভেহিকল এখন স্টার্ট হবে। আর ওয়েদার দেখেন গ্যাংটকে একদম সুন্দর রোদ বেরিয়ে গেছে। আর কারণ চার দিন তো বৃষ্টি ছিল, তাই আমাকেও একটু টেনশন ছিল যে মানে আমাদের গেস্টদেরকে, আমাদের ট্যুরিস্টদেরকে কীভাবে ঘোরাবো এই বৃষ্টির মধ্যে। কিন্তু এই যে এখন সুন্দর ওয়েদার, তো আমরা আজকে যাচ্ছি ছাঙ্গু। সো ভিডিওটা এন্ড অবধি দেখুন, সো আপনারা দেখতে পারবেন ছাঙ্গুর দৃশ্য। ইঞ্জিনকে সাউন্ড মিঠো হয়। এখানে আর একটা ওয়াংদিদার গাড়ি, আর একটা এখানে গাড়ি আছে 0149, আর একটা গাড়ি হচ্ছে 0047। সো আপনাদের যদি মানে দুটো গাড়ির যদি মানে ক্রিস্টাই যদি লাগে, তখন আমাকে কন্ট্যাক্ট করতে পারেন। আমি ওয়াংদিদাকে নিয়ে চলে আসবো, আর একটা আমি ড্রাইভ করে চলে আসবো। দুজনে দুটো আমরা সুন্দর ট্রিপ করবো। গুড মর্নিং। সো গাড়ি স্টার্ট হয়ে গেছে আমাদের। সো এখন আমরা পারমিশন নিতে যাব। পারমিশন নেওয়ার পর তারপরে স্টার্ট করবো আমরা ছাঙ্গুলে। সো ভিডিওটা লাস্ট অবধি দেখুন। एंड যদি আপনারা ভিডিওর মধ্যে মানে चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप सब्सक्राइब एंड थोड़ा सपोर्ट करोगे तो हमारा हौसला बढ़ेगा। सफा हो गाडी, त्यस्तो एक दिन मात्र सफा होइन नि गाडी, डेली सफा हो गाडी, डेली सफा हो। बेलुका भ्याएमा बिहानै 5 बजी उठेर गएर पनि धुइदिइहाल्छ, मेरो पनि धुइदिइहाल्छ, त्यसको पनि धुइदिइहाल्छ। कस्तो त्यसको सफा छ भने जाबेक्ने धुलेर चाहिँ भन्छ, कोही बेला भन्नु पनि पर्दैन, चाय बोकेर अघि धुएर ल्याइदिइसकेको हुन्छ। ठिक छ नि केटा? हजुर, जो म कर्मदाको हातमा बोलिदिन्छु ल। कर्मदाको हातमा ल ठिकै छ। ऊ चाहिँ कहाँ छ? कर्मदा कहाँ छ? कर्मदा माथि 2 मेलमा छ अरे, म त बिचमै छोड्छु नि त। ए हो, ल छोडिराख। ल हजुर, ल छोड्छु। तपाईँको छेउमा छु नि म मेन त। कहाँ? तिमी चाहिँ कहाँ छ भन त? म यहाँ तपाईँको मिन्टो ग्याङको चिने छु त। कहाँनिर? मिन्टो ग्याङको चिने। मिन्टो ग्याङ ती मुनिपट्टि आऊ न, किरण मुनिपट्टि आऊ त, मुनिपट्टि टिबेट रोड पोस्टले बाटोमा आऊ त, मुनिपट्टि बिचको। हुन्छ। म ती रिसिभ गर्यो। किरण फास्ट छ नि हौ, किरण फास्ट छ।
सो यो चाहिँ बाजरा स्ट्यान्ड পারমিট প্রসেস হয়ে গেছে আমাদের এন্ড এখন হোটেলে গিয়ে এখন গেস্টকে রিসিভ করব गेस्ट के रिसीव करे हम लोग छांगू लेक सो हम लोग आ गया होटल पे गैलेक्सी लग्जूरा ये देख रहे हैं आप एकदम यहाँ से 5 मिनट है MG मार्क नीचे सो अभी बात ये है कि अभी जैसे हम लोग का गाड़ी यहाँ पे देखिए कोई पार्किंग नहीं मिलेगा आपको बहुत कंजेस्टेड जगह है तो इसीलिए जो टाइम देता है गाइड या तो फिर ड्राइवर वो टाइम में आप होटल के बाहर में निकलिए तभी गाड़ी आएगा नहीं तो यहाँ पे गाड़ी आके रुक नहीं सकता है ना इसीलिए तो हमारा गेस्ट अभी तक निकला नहीं है ये लॉबी जय गणेशा तो अभी समय नहीं है अभी छांगू से घूम के आने के बाद देन आपको ये होटल के रूम्स वगैरह दिखाऊंगा आपको कि यहाँ के रूम्स कैसे हैं और सर्विसेज क्या है मैं आपको बता दूँगा। सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है परमिट हम लोगों का बन गया है परमिट रेडी means border road organization so আমাদের গেস্ট এখানে একটা ফ্যামিলি সুন্দর আর সুন্দর ভিউ আর আমাদের ওয়াংদি জোজো व्हाट अबाउट वेदर ठीक ठाक है थोड़ा लेट हो गया नहीं तो पूरा कंचनजंगा माउंटेन रेंज दिख सकता था थोड़ा लेट हो गया फिर भी कोशिश करेंगे वापस में आई होप सो वी कैन सी Okay. जो चेस्टमा ट्रेकिङ चेस्टमा लगेर ट्रेक गर्ला जस्तो छ यो हाई अल्टिट्युडमा जसले यही चेस्टमा लगाएर कति 14,000 फिट चढे 21,000 सम्म चढेको छ 21,000 चढेको मान्छे हो सो जोसँग चाहिँ म पनि मैं भी मतलब नेक्स्ट ईयर हम उनके साथ ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं कश्मीर ग्रेट लेक्स 7 days ट्रैक 7 ग्रेट लेक्स 7 days ट्रैक 7 ग्रेट लेक्स अगर आप लोगों को ट्रैकिंग में अगर किसी को एक्सपीरियंस करना है या फिर जाना है तो हम लोगों को उसके साथ कांटेक्ट करो हम लोग प्लान कर रहे हैं है ना वेरी सुन जल्द ले जाएंगे और यहाँ पे वेदर देखो भाई लेजेंड अलिक भोक लाग्यो जस्तो भयो छाङ्गु पुग्न आँट्यो अन्त यति रफ्तारमा खाइदियो है कति 3-4 मिनट पनि लागेन यसो बसी 3 minutes আমরা 3-4 মিনিটে 5 মিনিটে খাওয়া দাওয়া করে নিলাম ব্রেকফাস্ট
पनि भएको ना এখানে দেখো কিচ্ছু হবে না কিচ্ছু করবে না কিচ্ছু করবে না बैठो এখানে পা আছে পা দিয়ে আচ্ছা এখানে আসো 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 এক ইঞ্চি সিধেই হ্যাঁ अच्छा अच्छा क्या क्वालिटी है वीडियो क्वालिटी हाँ मैं छंगू लेक का आजकल वेदर ऐसा है वेलकम टू छंगू लेक ऊपर पूरा क्लाउडी है तो हम लोग ये रोपवे नहीं कर रहे माछा देख्दैछ नि अघि मैले देखेँ नि पुनाखा जोङमा क्या पुनाखा जोङमा त्यो पिन्छ नि मुराई मात्रै फ्याँक्नुपर्छ कि यत्तिकै आउँछ पुनाखा भुटान यत्तिकै आउँछ मुराई खाल्दा मुराईको मुराई यति फ्याइदियो होइन त्यो बानी भएको नि त फिड गर्ने बानी भएको नि आउँछ नि भुटानमा त फेरि माछा मार्ने एलाउडै छैन नि त मार्नु पाउँदैन गोरु पनि काट्नु पाउँदैन कुखुरा काट्नु पाउँदैन छैन खान्छ खान्छ काट्नु चाहिँ पायो गाडीले कुचाइयो भने त फाइन्छ कत्रो डर लाग्दो गाडीले कुनै चिजलाई कुचाइयो भने मैले एउटा चाहिँ त्यो एक जग्गा चाहिँ गएन नि मैले मिस गरेँ नि कुन चाहिँ जग्गा एउटा त्यो के भन्छ भने नि ब्ल्याक नेक क्रेनहरू पाउँछ त्यो ठाउँमा कालो घाँटी भएको क्रेनहरू पाउँछ त्यो जग्गा कि भ्याली नै हो त्यो म त्यो मात्रै गएन नि भुटानमा त्यो चाहिँ निकै त्यसको लागि टाइम बेसी थियो लाग्यो नि त कि त्यो चाहिँ उता तपाईँको त्यो बुमथाङतिर पुग्नुपर्छ बुमथाङ बुमथाङ क्रस गरेर त्यो अझै क्रस गरेर नि बुमथाङ भुटानको स्विजरल्यान्ड हो त्यो बुमथाङ त गयो नि बुमथाङ पुग्न सक्यो कि त्यो चाहिँ मैले पाइनँ नि टाइमै भएन छङ्गु घुमिसक्यो अब निस्केको পানিটা দেখেন কত সুন্দর ক্লিয়ার